ज़बरदस्त है, लेकिन फिश आती है तो वो भी धमाका करेंगे। फिश और ये बिल्कुल अभी भी बनी है, और इसके साथ पेप्सी हो और फिश हो, मज़ा ना आए। हाँ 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 हाँ। आई एम फुल्ली रेडी फॉर दिस फिश कि अब मैं इसको एंजॉय करना शुरू करूँ। आई डोंट नो कौन सी फिश है, पता नहीं, पुराना फिश ना हो तो इसमें ठीक है, आप खाते हैं तो बंद करना राशि। मैंने अभी भी इसको सही तरह पकड़ना नहीं सीखा, लेकिन फिर भी जो हमें दूर दूर के देख रहे हैं, मुझे नहीं पता क्यों। आपको बता दूँ, फिश यहाँ की बहुत टेस्टी है और बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप यहाँ पे हैं तो ज़रूर ट्राई करें इस फिश को। ओके,